चलिए आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम में और शुरू करते हैं अपने नए विषय पर चर्चा। गुरु जी, आज के इस अंक में हम बात करेंगे खांसी, लेकिन सामान्य खांसी नहीं, बलगमी खांसी, जिसमें बहुत मात्रा में बलगम निकलता है और सीने में जमता है, जिससे कभी कभी सांस लेने में भी तकलीफ़ होती है। जब खांसी आती है तो खांसने के साथ जो हमारे अंदर का बलगम है वो भी बाहर आता है। ऐसे में बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है और कहा जाता है कि यदि सही समय पर ध्यान नहीं दिया गया तो ये असाध्य रोग या जानलेवा रोग भी बन सकता है। तो सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा, आखिर इस तरीके की समस्या होने के क्या कारण हैं? देखिए, जब हम चिकनाहट खा रहे हैं, ठंडा पानी पी रहे हैं, तो चिकनाहट अंदर जाके बलगम बनती है जी। और ये बलगम सांस की नाली में और फेफड़ों में ऐसे जमती है जैसे पहाड़ों पे बर्फ जमती है। और फिर जब सांस की नाली में रगड़ लगती है, यानी ऐसे समझो कि जैसे पाँव में एड़ियों में ब्याइयाँ फटती हैं, ऐसे सांस की नाली के अंदर दरार आ जाती है। वो दरार जब खुश्क पड़ जाती है तो हमें खांसी होती है। और खांसने में जब उसमें बलगम कोई चीज़ लगती है, उसमें नरमाई आती है, खांसी बैठ जाती है। तो चिकनाहट अंदर जाते जाते जब जमती है तो इसको पिघलाने के लिए पूरे संसार के अंदर आज आयुर्वेद, यूनानी, होम्योपैथिक, नेचुरल जो टॉनिक बनाए गए हैं, उनमें किसी में पूरा फार्मूला नहीं है, तो टाइम ज़्यादा लगता है। परंतु स्वास्थ्य विचार किसी के फार्मूले को चुरा के दवाइयाँ नहीं बनाता। स्वास्थ्य विचार अपने समझ के अनुसार दवाइयाँ बनाता है और जड़ी बूटियों से, खान पान की चीज़ों से उपचार करता है। अब जैसे आपको बलगमी खांसी होगी, आपको सांस लेने में तकलीफ़ है, चलने में तकलीफ़ है, तो आपको पहले तो गाय के दूध का इंतजाम करना या गाय रखना घर में। गाय के दूध को मिट्टी के बर्तन में गर्म करना है और मिट्टी के बर्तन में उसका दही जमाना है। दही जमा के उसको ब्लो करके मक्खन निकाल लें। अब जो बाकी मट्ठा बचा, 1 गिलास मट्ठे के अंदर काला या सिंधा नमक ग्राम 1.5 ग्राम, काली मिर्च 5 दाने, जीरा 2-2.5 ग्राम भून करके, अजवाइन 2-2.5 ग्राम भून करके पीस के पाउडर बना के, 1 छोटी पीपल और 2-2.5 ग्राम सौंठ पीस करके उस लस्सी के अंदर मिला करके, अब इस लस्सी के 1 गिलास पीने को आप आधे घंटे का समय लगाएंगे तो पीते पीते सांस की नाली में, फेफड़ों में ये सारी चीज़ें जाके ऐसे अटैक करेंगी जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है, ऐसे बलगम को पिघलाएगी और टट्टी के रास्ते बाहर निकालेगी। और ये क्रिया आप 3-4 बार दिन में कर लेते हैं तो पहले दिन आपके बलगम में, खांसी में आपको कम से कम 20 से 25% का आराम मिल जाएगा। और 15 दिन में ना बलगम रहेगा, ना खांसी का नामो निशान रहेगा। परंतु इसमें एक बात का विशेष ध्यान देना कि आपने जो खाना खाना है उसमें केवल चने होंगे काले, छिलके के साथ पीस करके उसका आटा बनाना है। और इस आटे को उतना ही लेना, आपने जितनी भूख है उतना ही आटा लेना। और जितना आटा उतना ही लाल रंग का या सफ़ेद रंग का प्याज कद्दूकस करके मिलाना है। और इसके अंदर 10 से 15 ग्राम अदरक और इतना ही लहसुन
ये भी कद्दूकस करके उस आटे के अंदर मिला के इसकी रोटी बनानी है। ये रोटी जो आपकी मक्की की रोटी या बाजरे की रोटी जैसी बनेगी। और ये रोटी जो है ये आपने गाय के दूध से खानी है। इसका तरीका है कि जब रोटी आपकी तैयार हो गई, पक गई, तो इसको थाली के अंदर डाल के ऊपर से गाय का दूध या बकरी का दूध गर्म डाल दें। थोड़ी देर इसको रचने दें। जब इसका टेम्परेचर 15 से 18 डिग्री रह जाए तो उस रोटी को अच्छी तरह मसलना आपने, यानी जैसे सूप पीते से पीने काबिल हो। इतने में आपने 2 गिलास पानी गर्म करके और इसको नीचे उतार के 15 से 18 डिग्री गर्म रह जाए। इतने में लहसुन, प्याज, अदरक तीनों चीज़ें पीस के चटनी बना के पानी में घोल देनी। आपने 2-4 ग्रास खाना खाया, 2 घुट पानी पिया। फिर 2-4 ग्रास खाना खाया, 2 घुट पानी पिया। पानी पीने में, खाना खाने में जब 1 घंटा आप लगाएंगे तो आपके सांस की नाली और फेफड़ों के अंदर का बलगम इसके द्वारा भी ऐसे कटेगा जैसे पकी हुई फसल को किसान खेत से काटता है। सुबह शाम दोनों टाइम में क्रिया करनी है। दिन का खाना खाना अपने सूर्य उदय होने के 1 घंटे के बाद और 12 बजे से पहले पहले। खाना खाने के बाद दांतन कूड़ा करके 5 मिनट के लिए वज्रासन बैठना। फिर 10 मिनट के लिए उठ करके आपने टहलना है। फिर 20 मिनट के लिए आपने शवासन लेटना। 5 मिनट के लिए बाईं साइड करवट लेनी। 3 मिनट के लिए दाईं साइड करवट लेनी। उसके बाद उठ के आपने जो भी काम धंधा करना उसमें करें। ना आपका सांस फूलेगा, ना आपको खांसी उठेगी। अब रात्रि का खाना भी यही रहेगा उपचार जैसे सुबह किया, परंतु रात का खाना आप दिन अस्त होने से घंटा 1.5 घंटा पहले ही खाना खा लें। उसके बाद दांतन कूड़ा करके 5 मिनट के लिए वज्रासन बैठ जाएं। उसके बाद आधा घंटा अब आपको सैर करनी है। आधे घंटे के बाद आपने 1.5 घंटा विश्राम करना। उसमें चाहे धार्मिक किताबें पढ़ें, चाहे धार्मिक सीरियल देखें, चाहे परिवार में बातचीत करें, चाहे आस पड़ोस में बातचीत करें, चाहे रिश्तेदारी में करें। रात्रि ठीक 9 बजे सोना। सुबह 4 बजे उठ करके दांतन कूड़ा करके, आपका पेट साफ हो ना हो उससे कोई मतलब नहीं, आधा घंटा कपालभाति, 15 मिनट भस्त्रिका, 8-10 बार अग्निसार, 15-20 बार उज्जयी, 25-30 बार भ्रमणी, 1 घंटा लोन विलोन करना अति आवश्यक है। उसके बाद यदि आपके पास टाइम है तो 2-2, 4-4 मिनट मंडूकासन, पवन मुक्तासन, गौमुखासन, शवासन, सर्वांगासन, हल आसन, शीर्षासन, बाद में बटरफ्लाई। अब आपकी बलगम खांसी ऐसे समाप्त होगी जैसे जलती अग्नि में पतंगा नष्ट होता है। और आपकी बलगमी खांसी चाहे जितनी मर्जी पुरानी से पुरानी है, 1.5 महीने से ज़्यादा आपको उपचार नहीं करना पड़ेगा। 1.5 महीने में खांसी का, बलगम का नामो निशान नहीं रहेगा।